एक दिन एक भूखा चूहा फ्रिज के पास पहुंचा। देखा अंदर एक बड़ा चॉकलेट केक रखा है, पर दिक्कत यह थी कि फ्रिज बंद था। चूहा सोचता है, अगर मैं वायर काट दूं तो फ्रिज खुद ब खुद खुलेगा। उसने वायर काट दी, फ्रिज खुला, लेकिन पूरे घर की बिजली चली गई। अब अंधेरे में केक तो दिख नहीं रहा था, उल्टा बिल्ली आ गई। हाँ, चूहा बोला, केक तो मिला नहीं, अब खुद ही पक गया। अंत में, अगर आपको ये मजेदार स्टोरी पसंद आई हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबाना मत भूलना। हाई कार्टून गली में रोज ऐसी ही मस्ती मिलती है।